टाइटन में सबसे पहले आपको खबर दें, टाइटन में मौजूद सयाहों के बचने के आसार तकरीबन ख़त्म हो गए हैं। माहिरीन का कहना है कि टाइटैनिक का नज़ारा करने समंदर की तह में जाने वालों के बचने का इम्कान सिर्फ 1% से भी कम है। अमेरिका और बरतानिया के आबदोज़ों को ऑपरेट करने वाले बहरिया के अहलकार भी इतना नीचे नहीं जाते। अगर बहरिया की आबदोज़ इतना नीचे चली जाए तो इसका मतलब है कि तमाम अमला जान से जा चुका है। सतह समंदर के मुकाबले में तह में दबाव 400 गुना बढ़ जाता है। ये इतना दबाव है कि किसी कमरे पर प्रेशर हो तो सारी हवा निकल जाए और छत किरची किरची हो जाए। इस दबाव पर टाइटन में सुराख हो तो अंदर मौजूद अफराद को पता भी नहीं चलेगा कि वो कब मर चुके। अमरीकी बहरिया के कॉन्ट्रैक्टर ने कहा है कि हर शख्स मुंतज़िर है कि अमरीकी बहरिया उन्हें बचा लेगी, मगर हकीकत यह है कि अमरीकी आबदोज़ सिर्फ 2000 फीट तक नीचे जा सकती है। कोई ऐसा नहीं जो टाइटन तक जाकर लोगों को बचा सके। वाहिद उम्मीद यह है कि टाइटन खुद सतह समंदर पर आ जाए ताकि लोगों को बचाया जा सके। खदशा जाहिर किया गया है कि टाइटन में पावर या स्ट्रक्चरल फॉल्ट आया होगा जिसकी वजह से टाइटन सतह समंदर पर चली गई है। अब टाइटन को तलाश करना ऐसा है जैसे देवहैकल जहाज़ में मिनी वैन ढूंढी जा रही हो। तह में टाइटन मिल भी जाए तो उसे बाहर निकालने के लिए 2.5 मील लंबे तार का हुक उसमें डालना होगा जो तकरीबन नामुमकिन है। टाइटन में मौजूद हमेश हार्डिंग के दोस्त का कहना है कि उन्हें तहफ़्फ़ुज़ के ख़तरात महसूस हुए थे, इसलिए उन्होंने हमेश के साथ टाइटन में जाने से इनकार कर दिया था। इंकशाफ हुआ है कि पिछले बरस भी टाइटन का समंदर पर मौजूद रहनुमा जहाज़ से 2 घंटे तक का राब्ता मुनक़ता हो गया था। आबदोज़नुमा में मारूफ पाकिस्तानी बिजनेसमैन शहजादा दाऊद और उनके बेटे सुलेमान दाऊद समेत 5 अफराद सवार हैं। आबदोज़नुमा में मौजूद अफराद के लिए सिर्फ चंद घंटों की ऑक्सीजन बाकी रह गई है।